आपके हस्बैंड का नाम कहाँ लिखना है? दीदी इधर अभिषेक लिख दो। अच्छा ठीक है दीदी, लिख देती हूँ। दीदी जब अभिषेक का लिख रही हो तो मेरे बॉयफ्रेंड का भी नाम लिख दो। इधर ना तुम सुनील का, हाथों में से बड़ा कुत्ता दीदी। अच्छा परवीन का भी लिख दो, कृष्णा का भी लिख दो, याद आया दीदी इधर राहुल का भी लिख देना। अच्छा दीदी इधर रॉकी का भी नाम लिख देना। दीदी थे तो बड़े एक नंबर के हरामी कुत्ते। दीदी तुम्हें पता है मैं कितनी लॉयल हूँ, मेरी शादी हो रही है फिर भी मैं इन कुत्तों का नाम लिखवा रही हूँ। इन सभी कुत्तों ने मेरे को धोखा दिया है, लेकिन फिर भी देखो मैं अपने हाथों पे इन 15 लड़कों का नाम लिखवा रही हूँ। आप कितनी लॉयल हो, दुनिया में आपसे ज्यादा कोई लॉयल नहीं है। खराब हो जाएगा, मैं माँ अम्मा बहन पे आ जाऊंगा।